सो गाइस आज हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं डॉम्स के ब्रश पेन की। ऊपर से पूरी रेट मैं नीचे से खोलता हूँ फिलहाल। देखते हैं किसके अंदर से क्या है। और उसमें टोटल निकले मेरे 14 शेड। वाइट मार्कर की भी अच्छी ब्लेंडिंग पेन है। और उसके बाद चलो कोई टेस्ट करते हैं अपने हाथ पे। ये रहा हमारा रेड, अच्छे से चल रहा है फिलहाल ये तो। और चलो और इसे खोल के भी देख लेते हैं इसके अंदर। पहले से गाइस ये लगा क्या हुआ है, चलो रहने दो इसे हम फिलहाल। और गाइस जो आपको बैकग्राउंड साउंड आ रही है प्लीज इग्नोर करिए।